हुआ यहाँ? ओ तेरी, यहाँ तो फूटी कौड़ी भी नहीं मिलेगी। वाइपर चालू कर, वाइपर चालू कर, हटा इसे। ये बंदा अब तक जिंदा कैसे है यार? ये बंदा नहीं है, बंदा तू है। ये तो मर्द है, खूबसूरत मर्द, गबरू पहलवान। वो तो मैं भी हूँ। अरे किसे उल्लू बना रहा है क्विल? मुझे मोटापा चढ़ा है, मसल नहीं। कुछ भी। ये सही कह रहा है। ये बेचैन है, गुस्सा है, इसे कुछ खोने का एहसास है और अफसोस भी। इसकी मसल्स तो ऐसी लगती हैं जैसे फौलाद की बनी है। मसाज देना बंद करोगे इसे? जगाओ इसे। जाग जा। तुम कार्टून लोग को